Subscribe to Mom's Laziz Kitchen and press the bell icon. अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल मॉम्स लजीज किचन में। आज मैं आप लोग के साथ नज़ला ज़ुकाम से बचने वाली चाय शेयर करने जा रही हूँ, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही मुफीद है, बहुत टेस्टी भी होता है और हेल्दी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं नज़ला ज़ुकाम से बचने वाली टेस्टी चाय। इन 4 चीज़ों से बनाए नज़ला ज़ुकाम से बचने वाली चाय। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है 2 दालचीनी, 3 लौंग और अदरक लिया है। यहाँ पे हमने एक चाय के लिए हम 1 अदरक का टुकड़ा लेंगे और उसे इस तरीके से कुचल लेंगे या फिर थुकुच लेना है। हमने 1/4 टीस्पून सॉल्ट लिया है, 2 टीस्पून शुगर और हमने 1 कप लेना है, उसी से हम पानी नापेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम कप में पानी डालेंगे और फिर इसे टी पैन में डाल देंगे। 2 कप पानी लेंगे हम यहाँ पे। अब इसमें हम शुगर डाल देंगे 2 टीस्पून, 1/4 टीस्पून सॉल्ट, अदरक, दालचीनी का 2 टुकड़ा और लौंग। अब इसे हमने गैस पे चढ़ा के हाई फ्लेम पे पका लेना है अच्छी तरीके से। कप से हमने चाय का पानी लिया था, उसी कप में हम आधा से आधा कप पानी लेंगे और उसे इस तरीके से इसमें डाल देंगे, क्योंकि हमने इसमें एक्स्ट्रा वाटर इसलिए डालना है क्योंकि जो हमारा वाटर है चाय का उसे थोड़ा सा हमने पका लेना है अच्छी तरीके से। ये देखिए गाइस, हमने इसे इसी तरीके से पका लेना है। लो फ्लेम कर लेंगे अब हम इसे और 2 मिनट और पका लेंगे। जब अच्छी तरीके से खोलने लगेगा तब हम इसकी गैस को बंद कर लेंगे। और यहाँ पे हमने 1/2 टीस्पून टी लीफ ली है। इसे अब जब हमारा वाटर अच्छी तरीके से खौल जाएगा, बॉयल हो जाएगा, गैस बंद करने के फौरन बाद हम डालेंगे। ये देखिए गाइस, हमारा इस तरीके से बॉयल हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। अब इसमें हम टी लीफ डाल देंगे। एक बार हम चला लेंगे स्पून से। अब चाय हमारी रेडी है, इसे हम सर्व कर लेंगे। गाइस, बनके तैयार है नज़ला ज़ुकाम की बहुत ही टेस्टी चाय, जो कि बहुत ही हेल्दी है, हमारी सेहत के लिए बहुत मुफीद है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। और अगर किसी को ड्राई कफ है यानी सूखी खांसी है तो उसे क्या करना है, 1/2 टीस्पून देसी घी ले लेना है और फिर इसे पी लेना है। तो उससे उसकी जितनी भी ड्राइनेस है उसकी कफ की वो खत्म हो जाएगी। और अगर जिसके पास देसी घी अवेलेबल नहीं है उसे क्या करना है, बटर यूज करना है। ठीक है, तो ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा आपको और बहुत फायदा भी करेगा। यू नो व्हाट, इसमें कुछ कड़वापन नहीं है जैसे कि और सब चीजों में होता है। ये कोई काढ़ा टाइप से नहीं है। सो ट्राई करके देखिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली किसी अच्छी और टेस्टी डिश के साथ। सो अल्लाह हाफिज।